બીજને જૂને ભગવાન જગન્નાથજી નીકળશે પ્લાસ્ટિકના મોડિંગથી લીલા કંઢરાઈ રહી હતી ઇસ્કોનમાં રથયાત્રાની તૈયારીઓ સભા સભાગૃહમાં ભગવાનની લીલા ફરીવાર કંડરાશે સમારકામ માટે રથને બહાર કઢાયો શહેરમાં હરિનગર પાછ રસ્તા સ્થિત ઇસ્કોન મંદિર દ્વારા અષાઢ સુદ બીજે ભવ્ય રથયાત્રા કઢાઈ છે જેની તૈયારીઓના ભાગરૂપે મંદિરમાં ભગવાનની લીલાઓ કંડરવાનો અને રથના સમારકામની શરૂઆત કરાઈ છે ઇસ્કોન મંદિર વડોદરાના નિત્યાનંદ સ્વામીએ જણાવ્યું કે રથમાં રહેલ દરેક પાર્ટ્સ ચેક કરવામાં આવશે ત્યારે મિસ્ત્રી અને ટેકનિશિયલ દ્વારા જે વસ્તુ બદલવાની હશે તે બદલા નાખશે બે દિવસમાં તૈયારીઓ શરૂ કરાશે જેથી રથ મંદિર પરિષદમાં

આગામી અગિયાર જૂનના રોજ જલાભિષેક બાદ જ્યેષ્ઠ પૂર્ણિમાથી ભગવાનના દ્વાર બંધ કરવામાં આવશે જે રથયાત્રાના દિવસે ખુલશે ધાર્મિક પ્રણાલી મુજબ જલાભિષેક બાદ ભગવાનનું સ્વાસ્થ્ય કથળતું હોવાથી દર્શન બંધ રહેતા હોય છે રથયાત્રા પર્વ રૂપિયા પાંચ લાખના ફૂલ વિદેશથી લાવી ખાસ શણગાર કરાશે રથયાત્રા માટે અંદાજે રૂપિયા પાંચ લાખની કિંમતમાં

हमारा चूँकि संस्कारी नगरी बड़ौदा है और बड़ौदा में एक बहुत बड़ा उत्सव होता है यात्रा होती है जैसा कि हम आप सभी जानते हैं भगवान श्री जगन्नाथ जी की रथ यात्रा जो इश्कान मंदिर के द्वारा बरसों से बड़ौदा रेलवे स्टेशन से निकल रही है और ये साल है चौवालीसवें मतलब फोर्टी फोर ईयर्स चौवालिसवी वर्ष ये रथ यात्रा का बड़ौदा शहर में हुआ और यहाँ तक बड़ौदा नगर जन की बात है तो बड़ी आतुरता से बड़ी श्रद्धा से भाव से सभी भगवान श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा देवी का दर्शन के लिए आतुर होते हैं और मंदिर स्पान मंदिर भी इस यात्रा में उन्हीं भगवान के आशीर्वाद से जगन्नाथ जी की कृपा से किसी प्रकार से कोई कोर छोर नहीं छोड़ता मतलब कोई कोताही नहीं भरतते इस बार 11 तारीख को ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन भगवान अपने निज मंदिर से बाहर आएंगे वहाँ उनका बड़ा विशाल भोग का आयोजन होगा भोग लगाया जाएगा उनकी आरती पूजा होगी उनका जो है अभिषेक होगा भक्तों के द्वारा अभिषेक होगा भोजन भंडारा होगा फिर भगवान निज मंदिर में जाएंगे ग्यारह तारीख ग्यारह जून पूर्णिमा के दिन ही का ये आयोजन है और उस दिन पट बंद हो जाएंगे फिर पंद्रह दिन भगवान अंदर रहेंगे भक्तों के द्वारा पुजारियों के द्वारा उनको अलग प्रकार के सारी जो उनका नैवेद्य है भोग है और जो ऐसे विधि है चूंकि हम सब जगन्नाथपुरी को फॉलो करते हैं हमें ही नहीं अभी तो जो भी जिनके पास भगवान जगन्नाथ जी की अर्चा विग्रह है, वो सब उन्हीं के अनुरूप से ही चलते हैं पुरी के अनुरूप और आषाढ़ी बीच के दिन जो इस दिन इस बार जून सत्ताईस शुक्रवार को पड़ रहा है उस दिन भगवान का सुबह दर्शन होगा भोग आरती पूजा इत्यादि यहाँ खूब भंडारा होगा भगवान यहाँ से जाएंगे ढाई बजे बड़ोदरा रेलवे स्टेशन की यात्रा निकलेगी और शाम के जितने भी भक्त होंगे उन सब के लिए भगवान श्री जगन्नाथ जी का पूरे बड़ोदरा अगर आएगा तो उन्हीं भगवान की कृपा से सबको प्रसाद की व्यवस्था होगी तो पुनः एक बार आप सबको जगन्नाथ रथ यात्रा की बहुत सारी ढेर शुभकामनाएं और आप सब सजग रहिए और इंतज़ार करिए तभी भगवान का नाम स्मरण करो कीर्तन करो भजन करो और जिसका जो दायित्व तो है उसका निर्वाह करते हुए समाज और राष्ट्र के निर्माण में आगे बढ़ें यही हम मंदिर के तरफ से आप सबके लिए कामना करते हैं यही हमारी भावना है हरे कृष्ण